So, good morning to all. I think these are the initial classes. Your classes started, I think, this month only, na? So, this topic is very important, growth and development. So, this is the basic for the pediatrics. Mostly, you are going to give the exam next year. But these are the foundation because you are coming in the ward postings also. So, this will be covered in your practical part also. So, you must know what is the basics for the growth and development. I think development has been covered previously. I think the first class is on the development. Am I right? Who have attended the first class? Nobody? Anybody attended the first class? What was the first class? No one knows. Anybody who are coming in the ward postings these days? Kiski chal rahi hai ward posting abhi? Aaj koi nahi hai jiske paas ward posting hai. Kya padhaya tha? Short structure padhaya tha. Aur second class mein milestones. So milestones are kya hote hain? Part of development. Theek hai? So they are the part of development. So ये सब तो आपको पूरे अच्छे से याद होने ही चाहिए, है ना? Not only in the theory, practical. Theory के अंदर भी आपसे पूछे जा सकते हैं, एक साल के बच्चे के milestones बताओ, दो साल के बच्चे के milestones बताओ. तो आपको सारे domains पता होने चाहिए कि what are the gross motor, fine motor, सारे पता होने चाहिए आपको. Come on time. So आप लोगों को basics पता होने चाहिए. तो घई के अंदर टेबल दी हुई है, वो माइलस्टोन्स अच्छे से याद करने हैं, सबको पता होने चाहिए कि एज द एज अप्रोप्रिएट क्या क्या माइलस्टोन्स बच्चे में आने चाहिए, देन ओनली यू विल गेट द डेवलपमेंटल हिस्ट्री. सो आपको प्रैक्टिकल के अंदर भी डेवलपमेंटल हिस्ट्री लेनी होती है, तो आपको एक पार्ट जो पीडियाट्रिक्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको आना चाहिए और डेफिनेटली आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा. ठीक है? सो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आर द बेसिक्स ऑफ पीडियाट्रिक्स, ये तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं. ठीक है? सो आज के टॉपिक के अंदर अपन ग्रोथ वाले पार्ट को कवर करेंगे, डेवलपमेंट आपका कवर हो चुका है. सो कैन एनीबडी टेल व्हाट इज द ग्रोथ? व्हाट इज द ग्रोथ और डेफिनेशन ऑफ द ग्रोथ? एनीबडी नोज? सो ग्रोथ बेसिकली इट इज द प्रोसेस ऑफ फिजिकल मैच्योरेशन रिजल्टिंग इन इंक्रीज इन द साइज ऑफ द बॉडी एंड वेरियस ऑर्गन्स. It occurs by the multiplication of cells and increase in intracellular substance. So basically it is a quantitative change of the body. So this is the major difference between growth and development. Growth is basically quantitative change. Bachcha hai, chota hai, physically growth karta hai, bada hota hai. So that is basically growth. And what is development? Maturation of the functionality, hai na? वो बड़ा तो हो गया लेकिन जब तक वो खड़ा नहीं हो पाएगा, है ना, तब तक उसकी फंक्शनैलिटी डेवलप नहीं हो पाएगी. कोई चीज़ को पिक नहीं कर पाएगा तब तक उसकी फाइन मोटर एबिलिटी डेवलप नहीं हो पाएगी. ठीक है? तो दिस इज द मेजर डिफरेंस बिटवीन ग्रोथ. ग्रोथ इज बेसिकली क्वांटिटेटिव मेजर्स बिकॉज ऑफ मल्टीप्लीकेशन ऑफ द सेल्स इंक्रीज इन द साइज. हियर वी गो विद द डेवलपमेंट ऑल्सो. So you just know the basic difference between growth and development. It is the process of functional and physiological maturation of the individual. It is progressive increase in skill and capacity to function. It is related to maturation and myelination of the nervous system. It includes psychological, emotional and social changes. So basically it is a qualitative aspect. So everybody understand what is the basic difference in growth and development? So you must be able to answer the questions, what is growth, what is development and what is basic difference between growth and development. Now what is the principle between growth and development? Is it similar in anybody or it is peculiar to or specific to anybody? Can anybody answer? Sab mein ek jaisa hota hai ki sabka particularly har individual ka alag hota hai? अलग होता है. देन हाउ इट इज पॉसिबल कि हम सबके ग्रोथ को जान सकें? बेसिकली बेसिक प्रिंसिपल्स
इज सेम फॉर एवरीबडी, ठीक है। दैट्स वाई वी आर हैविंग ग्रोथ चार्ट्स, है ना। द ग्रोथ चार्ट्स टेल कि एज अप्रोप्रिएट बच्चा ग्रो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इफ ही इज नॉट फॉलोइंग दैट वन देन मीन्स इट्स पैथोलॉजिकल, है ना, ही इज हैविंग सम डिजीज। सो बेसिक प्रिंसिपल इज सेम फॉर द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। सिमिलरली विद द डेवलपमेंट ऑल्सो एवरी इंडिविजुअल इज गेटिंग हेड कंट्रोल बिफोर सिटिंग, है ना। कोई बच्चा ऐसा नहीं होता जो पहले बैठने लग जाएगा और हेड कंट्रोल बाद में आएगा, ठीक है। सो दे आर द बेसिक प्रिंसिपल्स एंड दे आर फॉलोइंग बाय एवरीबडी। सो वॉट आर दीज प्रिंसिपल्स? सो द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आर अकरिंग इन द सिफेलो कोडल डायरेक्शन। सेकेंड, दे आर अकरिंग इन द प्रोक्सिमो डिस्टल डायरेक्शन। एंड थर्ड वन, दे आर अकरिंग फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक। नाउ वी आर गोइंग वन बाय वन। वॉट इज सिफेलो कोडल? फ्रॉम हेड टू टो, है ना। फर्स्ट ऑफ ऑल हेड कंट्रोल आता है, उसके बाद में ही सिटिंग आती है ना। देन ओनली दे आर एबल टू स्टैंड ऑन देयर फुट। सो सिफेलो कोडल। प्रोक्सिमो डिस्टल, फर्स्ट ऑफ ऑल ही इज एबल टू रोल ओवर ओनली, है ना। देन ओनली ही इज गोइंग टू गेट द फाइन मोटर स्किल्स। सो फ्रॉम प्रोक्सिमो टू डिस्टल, प्रोक्सिमल आस्पेक्ट के फंक्शंस पहले आते हैं, डिस्टल आस्पेक्ट के फंक्शंस बाद में आते हैं। फाइन मोटर डेवलपमेंट बाद में डेवलप होता है, ठीक है। जनरल टू स्पेसिफिक। सो सिफेलोकोडल, द प्रोसेस ऑफ सिफेलोकोडल डायरेक्शन फ्रॉम हेड डाउन टू टेल। दिस मीन्स द इम्प्रूवमेंट इन द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन कम्स फर्स्ट इन द हेड रीजन, देन इन द ट्रंक एंड लास्ट इन द लेग रीजन। प्रोक्सिमोडिस्टल, प्रोसेस इन प्रोक्सिमोडिस्टल फ्रॉम सेंटर और मिडलाइन टू पेरिफेरल डायरेक्शन। डेवलपमेंट प्रोसेस फ्रॉम नियर टू फॉर, आउटवर्ड फ्रॉम द सेंट्रल एक्सिस ऑफ द बॉडी टूवर्ड्स द एक्सट्रीमिटीज। जनरल टू स्पेसिफिक, चिल्ड्रन यूजेस देयर कॉग्निटिव एंड लैंग्वेज स्किल्स टू रीजन एंड सॉल्व द प्रॉब्लम्स। चिल्ड्रन एट फर्स्ट आर एबल टू होल्ड द बिग थिंग्स बाय यूजिंग बोथ आर्म्स, इन द नेक्स्ट पार्ट एबल टू होल्ड द थिंग्स इन सिंगल हैंड, देन ओनली एबल टू पिक स्मॉल ऑब्जेक्ट्स लाइक पीज एंड सीरियल्स। सो फर्स्ट लाइक इन डेवलपमेंट ऑल्सो दे आर एबल टू ग्रास्प बाय बोथ हैंड, देन वन हैंड, देन विद देयर फिंगर्स दे आर एबल टू पिक द ऑब्जेक्ट। चिल्ड्रन व्हेन एबल टू होल्ड द पेंसिल्स फर्स्ट स्टार्ट्स ड्राइंग सर्किल देन स्क्वायर देन ओनली लेटर्स आफ्टर दैट द वर्ड्स। सो डेवलपमेंट प्रोसेस फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक रेस्पॉन्स, हियर वी कैन नो। नाउ फैक्टर्स विच आर इन्फ्लुएंसिंग ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट डिपेंड ऑन द मल्टीपल फैक्टर्स और डिटर्मिनेंट्स। दे इन्फ्लुएंस डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बाय प्रमोटिंग और हिंडरिंग द प्रोसेस। सो द प्रोसेस इज सेम बट दे आर सर्टेन फैक्टर्स विच आर अफेक्टिंग द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। दैट्स व्हाई सम वन आर अचीविंग एट द टाइम और सम वन आर डिलेड। सो वॉट आर दोज फैक्टर्स? जेनेटिक फैक्टर्स, प्रीनेटल फैक्टर्स एंड पोस्टनेटल फैक्टर्स। What are genetic factors? Genetic predisposition is the important factor which influences the growth and development of the children. Similarly, the sex, which are achieving earlier, females or males? Females. Race and nationality. Now, prenatal factors. Intrauterine environment is an important predominant factor of the growth and development. Various conditions influence the fetal growth in utero. Maternal malnutrition, maternal infection, maternal substance abuse, maternal illnesses, hormones and miscellaneous. So various factors which are affecting the baby's growth in utero. So these are basically prenatal factors. If mother is having some substance abuse, that will affect the baby's growth. If he is having infections, everybody knows about torch infections, they are affecting the baby's growth. Mother nutrition is not adequate, then she is not going to be transfer the adequate nutrition to the baby. So baby is definitely going to be having deficiency of that nutrition. Hormonal level, definitely they are affecting the babies. If mother is diabetic, various chances that child might be going to be affect with the insulin deficiencies. Postnatal factors, very important. Growth potential, nutrition,
चाइल्डहुड इलनेसेस, फिजिकल एनवायरनमेंट, साइकोलॉजिकल एनवायरनमेंट, कल्चरल इन्फ्लुएंसेस, सोशो इकोनॉमिक स्टेटस, क्लाइमेट एंड सीजन, प्ले एंड एक्सरसाइजेस, बर्थ ऑर्डर ऑफ द चाइल्ड, इंटेलिजेंसी, हार्मोनल इन्फ्लुएंसेस. सो हाउ दे आर अफेक्टिंग, लाइक न्यूट्रिशन, इफ चाइल्ड इज नॉट गेटिंग एडिक्वेट न्यूट्रिशन, ही इज डेफिनेटली गोइंग टू बी अफेक्ट द हिज ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. इफ ही इज इल, ही इज डेफिनेटली अफेक्टेड हिज ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. साइकोलॉजिकली डेफिनेटली इट इज वेरी इंपॉर्टेंट रोल. इफ इज नॉट गिविंग द बर्थ ऑर्डर, इफ सपोज सम लेट बर्थ ऑर्डर, फोर्थ और फिफ्थ गर्ल चाइल्ड going to be having neglected also, they are not going to be get adequate affections as well as the nutrition, that will affect definitely their growth and development. So all these factors will definitely affect their growth and development. Now growth and development age period wise, just data, there are infancy period, neonatal period, theek hai. So neonatal period is from birth to 1 month. When we are saying neonate, from birth to 1 month, the period is neonatal period. Infancy, from 1 month to 1 year of age. Early childhood, toddlers, from 1 to 3 years. Preschool, from 3 to 6 years. Middle childhood, school age group is there, from 6 to 12 years. Late childhood, adolescence, from 13 to approximately 18 years. After that, we are saying as a adult. So growth and development monitoring. So important aspect about the assessment of the growth, how we will assess the growth of a child. So assessment of physical growth can be done by anthropometric measures. So here comes the part of anthropometry. That's why it is also very important part. Along with your milestones, you must be mug up about the anthropometric measures also. So they can be asked in your practical part also and in theory part also. So what is anthropometry? Basically assessment of physical growth is called as anthropometric measures, and study of velocity of physical growth. Measurement of different growth parameters is important nursing responsibility in the child care. Now we will assess one by one about what are the anthropometric measures which we have to be measure. So very important part is weight of a child. So weight is one of the best criteria for assessment of physical growth and a good indicator of health and nutrition status of a child. Among the Indian children, weight of full term neonate at birth is approximately from 2.5 to 3.5 kg. There is about 10% of the weight loss occur in the first week of life, which regain by the approximately 7 to 10 days. Around 7 days in term babies, and in preterm it can be regained by the 10th day of life. So you must be know the birth weight, how much. These are basically your questions which can be asked in practical also. What is a normal full term baby's birth weight, how it what will happen during first 7 days, when it is going to be regained. So this is measures, how we are measuring the weight. Weight gain is about 25 to 30 gram per day for first 3 months, then 400 gram per month till 1 year of age. Infants weight double their birth weight by the 5 months, triple by 1 year, 4 times by 2 year, 5 times by 3 year, 6 times by 5 years, 7 times by 7 year, and 10 times by 10 year. All these are your pre-PG questions also. When a child is going to be getting their birth weight doubled, so you must be answer that 5 months of age child is going to be having double their birth weight. Then weight increases rapidly during puberty, followed by weight increase to adult size. Next important parameter is length and height. So can anybody answer, is there any difference in length and height, or both are same or synonym? खड़े होके stand up, खड़े हो जाओ, ये झिझक खोलनी पड़ेगी. आगे पीछे तो फेस करना ही है, अभी स्टूडेंट हो, आगे पीछे तो डॉक्टर बनोगे ना सब, हैं? वहां पे कैसे पेशेंट से डील करोगे, अभी यहां पे क्लास के सामने नहीं बोल पा रहे तो
किसी को पता है? कैन एनीबडी करेक्ट इट? सो बेसिक डिफरेंस इज बेसिकली हाइट वी आर टेकिंग इन स्टैंडिंग पोजिशन एंड लेंथ वी आर टेकिंग इन लाइंग डाउन पोजिशन. ठीक है, फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, वेन वी विल टेक द लेंथ, वेन चाइल्ड इज नॉट एबल टू स्टैंड, है ना, जब वो बच्चा खड़ा होने लग जाएगा अप्रोप्रिएटली. सो अप्रोक्सीमेटली अप टू 2 years ऑफ एज वी आर टेकिंग इन द लाइंग डाउन पोजिशन, लेंथ वी आर टेकिंग. आफ्टर दैट वी आर टेकिंग हाइट. नाउ सेकेंड क्वेश्चन इज, इज देयर एनी डिफरेंस इफ वी आर गोइंग टू मेजर ए हाइट एंड द लेंथ ऑफ एनीबडी, सपोज योर सेल्फ ऑल्सो एन अडल्ट पर्सन, क्या कोई डिफरेंस होता है हाइट और लेंथ के अंदर, और बोथ आर सेम? चेस्टा इज डेफिनेटली करेक्ट, सो क्लैप फॉर चेस्टा, शी इज राइट. सो द बेसिक डिफरेंस इज हाइट, इज हाइट इज लेस देन लेंथ. ठीक है, हाइट इज लेस देन लेंथ. अब इसका आंसर जो भी प्रैक्टिकल क्लास में आ जाएंगे वो मेरे को बताएंगे. ठीक है, इधर देखो, इधर देखो, तुमको बताना है. ठीक है, कि वाई द हाइट इज मोर देन, सॉरी लेस देन लेंथ. ठीक है, जो मैं ये क्वेश्चन पूछ रहा हूँ ये वैसे तो मजाक की बात है, लेकिन दे समटाइम्स एग्जामिनर आर आस्किंग यू, इफ यू आर आंसरिंग यू आर गेटिंग बेटर हैंड. ठीक है, सो बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, किताबों में भी कई बार आपको नहीं मिलेंगे, बुक्स के अंदर भी ये नहीं लिखा हुआ है ना, क्योंकि कुछ जब बुक्स थी पुरानी ओल्ड स्टैंडर्ड की वो आजकल नहीं है. इंक्रीज इन द हाइट इंडिकेट्स स्केलेटन ग्रोथ, ईयरली इंक्रीमेंट इन द हाइट ग्रेजुअली डिमिनिशेस फ्रॉम बर्थ टू मैच्योरिटी, एट बर्थ एवरेज लेंथ ऑफ ए हेल्दी इंडियन न्यूबॉर्न इज 50 सेंटीमीटर, इट इंक्रीजेस टू 60 सेंटीमीटर एट 3 months, 70 सेंटीमीटर एट 9 months एंड 75 एट 1 year ऑफ एज. इन सेकेंड ईयर देर इज 12 सेंटीमीटर इंक्रीज, इन थर्ड ईयर इट इज 9 सेंटीमीटर, फोर ईयर इट इज 7 सेंटीमीटर इंक्रीज, इन फिफ्थ ईयर इट इज अराउंड 6 सेंटीमीटर इंक्रीज इन द हाइट. सो चाइल्ड डबल्स द बर्थ हाइट और लेंथ बाय 4 to 4.5 years ऑफ एज. आफ्टरवर्ड देर इज 5 सेंटीमीटर इंक्रीज इन एवरी ईयर टिल ऑनसेट ऑफ प्यूबर्टी. सो हेयर इज द करेक्ट मेजर टू मेजर द लेंथ ऑफ ए चाइल्ड. कहाँ पे लिटाया हुआ है इसको? इन्फेंटोमीटर. एवरीबडी सीन दिस वन? इन्फेंटोमीटर सबने देखा है? देखा है? जिनकी क्लिनिकल पोस्टिंग चल रही है, यदि किसी ने नहीं देखा हो तो मेरे चैम्बर में रखा हुआ है, आके देख सकते हैं. ठीक है, सो क्या होता है इन्फेंटोमीटर? बेसिकली दिस इज द मेथड, इसके ऊपर प्लेटफॉर्म के ऊपर बच्चे को लिटाते हैं. His or her head should be straight, leg should be straight, foot should be flat, and then we are measuring it. ठीक है, and line of the sight perpendicular to the base of the board. क्या बोलते हैं इस plane को? Frankfurt's plane. ठीक है, similarly जब अपन length height लेते हैं तब भी अपन उसको straight देखने के लिए बोलते हैं, दैट इज फ्रैंकफर्ट्स प्लेन के अंदर. हाइट किसके ऊपर लेते हैं, क्या बोलते हैं उसको? जैसे ये इन्फेंटोमीटर है ना, हाइट के लिए क्या होता है? देखा है, देखा है, क्या बोलते हैं? स्टेडियोमीटर. ठीक है, स्टेडियोमीटर भी देखा है सबने, स्टेडियोमीटर भी लगा हुआ है ना, देख लेना ओपीडी में. So here is also it is showing, basically 2 persons are needed, one has to hold the head and other one has to straight the legs. Okay. Now next important parameter is BMI, body mass index. It is an important criteria which helps to assess the normal growth or its deviation. So what is the formula of body mass index? Weight in kg and height in meter square. So BMI remain constant up to the age of 5 years. If the BMI is more than 30 kg per meter square, it indicates obesity. If it is less than 15 kg per meter square, it indicates malnutrition. So BMI categories: underweight, if BMI is less than 18.5, normal BMI,
इफ नॉर्मल वेट व्हेन वी आर सेइंग व्हेन द बीएमआई इज 18.5 टू 24.9, ओवरवेट व्हेन 25 टू 29.9 एंड ओबेसिटी इफ बीएमआई इज 30 और मोर देन वी आर सेइंग इट इज एज ओबेसिटी. नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इंडिकेटर इज हेड सर्कमफेरेंस. व्हाट इज हेड सर्कमफेरेंस? इट इज रिलेटेड टू ब्रेन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ इंट्राक्रेनियल वॉल्यूम. एवरेज हेड सर्कमफेरेंस मेजर अराउंड 35 सेंटीमीटर एट बर्थ. एट 3 मंथ्स इट इज अबाउट 40 सेंटीमीटर. एट 6 मंथ 43 सेंटीमीटर. एट 1 ईयर 45 सेंटीमीटर. एट 2 ईयर्स 48. 7 ईयर्स 50. एंड एट 12 ईयर्स इट इज अराउंड 52, विच इज ऑलमोस्ट सेम टू द अडल्ट. इफ हेड सर्कमफेरेंस इंक्रीजेज मोर देन 1 सेंटीमीटर इन 2 वीक्स ड्यूरिंग फर्स्ट 3 मंथ्स देन वी हैव टू सस्पेक्ट द हाइड्रोकेफेलस. दैट्स वाई इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर. इफ एनी चाइल्ड्स हेड साइज इज इंक्रीजिंग एबनॉर्मली देन वी हैव टू सस्पेक्ट समथिंग इज एबनॉर्मल. सो इट कैन बी हाइड्रोकेफेलस ऑल्सो. सो हेड सर्कमफेरेंस इज मेजर्ड बाय द ऑर्डिनल टेप प्लेसिंग इट ओवर द ऑक्सीपिटल प्रोट्रूबरेंस. कहाँ होता है ऑक्सीपिटल प्रोट्रूबरेंस? बैक में, ठीक है, एट द बैक अबव द ईयर ऑन द साइड एंड जस्ट अबव द सुप्रा ऑर्बिटल रिज इन फ्रंट ऑफ. सो दिस इज द मेजर हाउ वी आर मेजरिंग द हेड सर्कमफेरेंस. नाउ इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ द डेवलपमेंट ग्रोथ इज फोंटेनेल क्लोजर. सो एट बर्थ एंटीरियर एंड पोस्टीरियर फोंटेनेल्स आर यूजुअली प्रेजेंट. पोस्टीरियर फोंटेनेल क्लोजेस अर्ली विद इन फ्यू वीक्स 6 to 8 weeks ऑफ एज. एंटीरियर फोंटेनेल नॉर्मली क्लोजेस बाय 12 to 18 months ऑफ एज. अर्ली क्लोजर ऑफ फोंटेनेल इंडिकेट्स क्रेनियोसिनोस्टोसिस विच विल बी अकरिंग ड्यू टू द प्री मेच्योर क्लोजर ऑफ द स्कल सूचर्स. क्या शो हो रहा है यहाँ पे? क्या शो हो रहा है? एनीबडी? क्या होता है यहाँ पे? किसी को नहीं पता? एनाटॉमी में पढ़ा होगा ये तो. फोंटेनेल कौन सा फोंटेनेल है? पैराइटल. दिस इज बेसिकली एंटीरियर फोंटेनेल. दिस पार्ट है ना, यहाँ पे होता है, देखना है ना. छोटे बच्चे जिनके भी घर में हो वो चेक कर सकते हैं, यहाँ पे एंटीरियर फोंटेनेल होता है ना. कौन कौन सी बोन के बीच में होता है? पैराइटल एंड फ्रंटल बोन है ना. इसके बीच में क्या शेप होती है एंटीरियर फोंटेनेल की? क्या शेप होती है? डायमंड शेप है ना, डायमंड शेप होती है. ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए एंटीरियर फोंटेनेल वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ना, बच्चों के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है, कई चीजों से जुड़ा होता है. इफ इट इज डिप्रेस्ड इट सिग्निफाइज समथिंग. इफ इट इज बल्जिंग इट सिग्निफाइज समथिंग. नॉर्मली इट इज एट द लेवल. ठीक है, दैट्स वाई वी हैर रीडिंग दीज ऑल दीज अबाउट द एंटीरियर फोंटेनेल. आपकी घई में भी दिया हुआ है. ठीक है, चेस्ट सर्कमफेरेंस नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर. चेस्ट सर्कमफेरेंस ऑफ थोरेसिक डायमीटर इज एन इंपॉर्टेंट पैरामीटर ऑफ असेसमेंट ऑफ ग्रोथ एंड न्यूट्रिशन. एट बर्थ इट इज 2 to 3 सेंटीमीटर लेस देन द हेड सर्कमफेरेंस. एट 6 to 12 मंथ्स ऑफ एज बोथ बिकम्स इक्वल. आफ्टर फर्स्ट ईयर ऑफ एज चेस्ट सर्कमफेरेंस इज ग्रेटर देन हेड सर्कमफेरेंस बाय 2.5 सेंटीमीटर. एट द एज ऑफ 5 ईयर्स इट इज अबाउट 5 सेंटीमीटर लार्जर देन द हेड सर्कमफेरेंस. सो चेस्ट सर्कमफेरेंस इज मेजर्ड बाय प्लेसिंग द टेप मेजर्स अराउंड द चेस्ट एट द लेवल ऑफ निप्पल. बाय प्लेसिंग टेप एट द लेवल ऑफ निप्पल इन बिटवीन इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन. सो दैट इज द बेसिकली बेसिक मेजर्स ऑफ हाउ वी आर गोइंग टू मेजर द चेस्ट सर्कमफेरेंस. सो दिस इज द मेथड. एट द लेवल ऑफ द निप्पल वी आर टेकिंग इट एंड एट द मिड ऑफ द इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन. ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट मिड अपर आर्म सर्कमफेरेंस. वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एंथ्रोपोमेट्री. दिस इज गोइंग टू बी डेफिनेटली आस्क्ड टू यू. यू मस्ट बी अवेयर अबाउट वॉट इज मिड अपर आर्म सर्कमफेरेंस. दिस इज मेजरमेंट हेल्प्स टू असेस द न्यूट्रिशनल स्टेटस ऑफ यंग चिल्ड्रन. देर इज ग्रोथ ड्यू टू इनएडिक्वेट न्यूट्रिशन विच कैन बी दिस सिंपल एंड पर्टिकुलर यूज मेजर्स. सो दिस इज शकी स्टेप वेयर वी आर मेजरिंग एनसर्कलिंग द अपर आर्म एट द मिड पॉइंट ऑफ ओलिक्रोनन प्रोसेस.
टू योर एक्रोमियन प्रोसेस टू ओलिक्रोनियन प्रोसेस, मिड के अंदर अपन लेते हैं, ठीक है। सो मच कि इसमें इंडेंटेशन भी ना हो, एनसर्किल करते हैं अपन आर्म को, बहुत टाइट भी नहीं बहुत लूज भी नहीं, देन वी आर मेजरिंग इट। एवरेज मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस एट बर्थ इज 11 टू 12 सेंटीमीटर, एट 1 ईयर ऑफ एज इट इज 12 टू 16, एट 1 टू 5 ईयर्स इट इज 16 टू 17 सेंटीमीटर, एट 12 ईयर्स इट इज 17 टू 18, एट 15 ईयर्स इट इज 20 टू 21 सेंटीमीटर। वी आर दिस डाटा इज ओके, बट इज इट इज एन एज इंडिपेंडेंट क्राइटेरिया, दैट्स वाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी आर मेजरिंग ए माल न्यूट्रिशन, इट इज ए वेरी इंपॉर्टेंट इंडिकेटर मिड अपर आर्म सर्कमफेरेंस वी आर टेकिंग, ठीक है। देर इज वन डेफिनेशन इज ऑल्सो कमिंग, आपके आगे की क्लासेस जब होंगे उसमें पढ़ाया जाएगा कि वट इज सैम, कोई बताएगा वट इज फुल फॉर्म ऑफ सैम, एस ए एम, सीवियर अक्यूट माल न्यूट्रिशन। सो जो सीवियर अक्यूट माल न्यूट्रिशन की डेफिनेशन आती है उसके अंदर एक क्राइटेरिया होता है मिड अपर आर्म सर्कमफेरेंस लेस देन 11.5, सो दैट्स व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया। नाउ इरप्शंस ऑफ द टीथ, देर इज अ वेरिएशन फॉर द टाइम ऑफ इरप्शन ऑफ टीथ, फर्स्ट टीथ इरप्ट कॉमनली लोअर इंसाइजर विच मे बी अपीयर एट 6 to 7 मंथ्स ऑफ एज, इट कैन बी डिलेड इवन अप टू 15 मंथ्स विच ऑल्सो कैन बी कंसिडर्ड विद इन द नॉर्मल रेंज ऑफ टाइम फॉर टीथिंग। सो डेंटिशन इज नॉट डिपेंडेबल पैरामीटर फॉर असेसमेंट ऑफ ग्रोथ। देर आर टू सेट्स ऑफ टीथ, टेम्परेरी टीथ बिगर इन साइज फॉर टू सेट्स ऑफ टीथ। सो दिस टेबल इज शोइंग टेम्परेरी टीथ इरप्शंस एंड द परमानेंट टीथ इरप्शंस एंड देयर नंबरिंग। सो 6 to 12 मंथ्स, फर्स्ट ऑफ ऑल इंसाइजर्स आर कमिंग सेंटर और लेटर, नंबर ऑफ टीथ 2 to 8, then 12 to 15 months first molar. So you must be just mug up the things when the first tooth eruption, which tooth is eruptions, all these are pre-PG questions. So first temporary tooth which is going to be erupt is incisor, central or lateral, and first permanent tooth is molar, theek hai, which it is come erupting at the age of 6 to 7 years. This is more than sufficient for you, you must be know and what is the total number. Now osseous growth, bony growth follow a definitive pattern and time schedules from birth to maturation. It is calculated by appearance of ossification centers, by x-ray study. Skeleton maturation or bony growth is an indicator of physiological development and continue up to 25 years of age. Growth monitoring, assessment of growth can be done by longitudinal and cross-sectional studies. The common parameter used for growth monitoring includes head circumference, all these criteria. Following three members of comparison. So this is basically statistic data. I think you are going to be reading PSM also. We are taking mean or median values, use of percentile method, use of indicates as weight for height and weight of age. There are certain reference values are also there for measuring growth. Earlier which I taught in the initial of this class, that there are definitive pattern and these pattern we are measuring through the growth charts. So for growth charts there are standards are also like WHO references and Indian standards are also there. Indian standards are specific for the Indian children, and WHO they have measured from the multiple countries and countries they have taken samples from developed as well as the developing countries, and then they have prepared charts. Indian standards ICMR undertook a national wide cross sectional study during year 1956 to 1965. This tool is widely used in India as reference values for assessing the growth. So this is the growth charts. So in between the normal values, uppermost part you have seen as green, then as grade wise they have given for the malnutrition grade 1, 2, 3, and 4, and I think this is the next topic which has been already covered for the development. So this is all about today's class. Is anyone has having any query regarding growth? Okay.